श्वेता, आप सबको मेरे चैनल में फिर से वेलकम करती हूँ जिसका नाम है हेल्दी एंड न्यू। जैसे कि आप लोगों ने पहले ही टॉपिक में देख लिया होगा, आज मैं आप लोगों के लिए क्या लाई हूँ। यस, आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ साबूदाना के वड़े, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होने वाले हैं। हेल्दी इसलिए क्योंकि मैं इसको बहुत ही कम तेल में बनाने वाली हूँ। तो आइए मैं प्रोसीजर बताती हूँ इसको हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हमने 1 कप साबूदाने को 1 घंटे पहले अच्छे से धो के इसको भिगो दिया है, जो कि देखिए हमारा कितने अच्छे खिल के ये साबूदाने आए हैं। ये मैंने लिए 5 बॉयल आलू और ये मूंगफली दरदरा करके इसको मैंने पीसा है। मैंने थोड़े से ग्रीन मटर और थोड़े से धनिया। तो हमें उसके लिए कुछ मसाले भी चाहिए जो हमारे टेस्ट को और बढ़ा देगा। उसके लिए हमने लिया है धनिया पाउडर लिया है, थोड़े से गरम मसाले लिए हैं, काली मिर्च के पाउडर लिए हैं। काली मिर्च का एक्चुअली पाउडर नहीं लिया है, इस काली मिर्च को हल्के से हमने दरदरा कूट लिया है, वो ज़्यादा अच्छा फ्लेवर रहता है। इसके लिए हमने थोड़ा सा टेस्ट के अनुसार नमक लिया है और थोड़ा सा हल्दी लिया है, जो हमारे जो वड़ा है उसके कलर बहुत अच्छे आएंगे। तो चलिए हम बनाते हैं इसको, कैसे बनाएंगे आइए मैं दिखाती हूँ आपको। सबसे पहले हमने साबूदाने को ले लिया है। साबूदाने में हम बॉयल आलू अच्छे से दे देंगे, इस पर ग्रीन मटर डाल देते हैं, धनिया के पत्ते जो हमने अच्छे से धो के छोटे छोटे पीस में काट दिए हैं इसको, और ये हुआ हमारा मूंगफली के दाने का क्रश किया हुआ पाउडर। इसको हम व्रत के टाइम भी खा सकते हैं। व्रत में बस हमने जो यहाँ पे एक्स्ट्रा मसाले लिए उसको ना लीजिएगा आप, जैसे कि ये हरा मटर, धनिया, आलू, मूंगफली के दाने और सेंधा नमक, बस इतना ही करेंगे तो आपके बड़े व्रत में भी आप खा सकते हैं उन बड़ों को। तो इसको अच्छे से हम मिला देंगे, जैसे कि हमने इन सबको अच्छे से मिला दिया है। देखिए अब हम इसमें थोड़े से मसाले लेते हैं। तो हम इसमें लेते हैं सबसे पहले जो हमने काला मिर्च लिया था, इसको हमने दरदरा पीसा था, इसको ले लेते हैं। उसके बाद हमने धनिया पाउडर आधा स्पून लिया है, गरम मसाला भी आधा स्पून लिया है मैंने, और नमक स्वाद के अनुसार। और थोड़ा सा हल्दी, हमारे जो साबूदाना वड़े हैं वो कलर बहुत ही सुंदर होके आएगा। तो इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं यहाँ पे। तो ये पूरा मिक्स हो गया अच्छे से, हमारा मिक्सचर रेडी है। इसके लिए अब हम इसको वड़े की शेप में देते हैं। और हाँ, अगर आपको स्पाइसी खाना पसंद है तो आप इसमें रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं या ग्रीन चिली भी डाल सकते हैं, अपने फ्लेवर के लिए। आपको जो पसंद है, स्पाइसी पसंद है तो आप प्लीज़ उसको डाल के बनाइए। तो चलिए हम अपने वड़े को बनाते हैं। इसको पहले हमें ऑयल को हाथ में लेना है, अच्छे से ऐसे मिला लेना है इसको हाथ में। जितना हमें वड़ा बनाना है उतना इसको अच्छा सा गोला कर लीजिए, वड़े की शेप में दे दीजिए। देखिए प्लेट में रख देते हैं, ऐसे ही हम सारे वड़े बना लेते हैं। फिर ऐसा हम इसको एक साथ ही फ्राई पे रख देंगे। देखिए देखिए हमने इसको अब फ्राई करेंगे हल्का सा। जैसे कि मैंने पहले बताया ये हमें हेल्दी बनाना है तो हम इसे कम तेल में ही बनाएंगे। मैंने ये कढ़ाई बैठा दी है, हमें थोड़ा सा तेल देना है, ज़्यादा नहीं। हमने 3 टेबलस्पून तेल दिया है और गर्म हो गया है। वड़ा जो है वो डीप फ्राई वड़े को हम मीडियम आंच में रख देंगे। ज़्यादा लो करेंगे तो हमारे वड़े क्या है वो फट जाएंगे और फट के पूरी जगह फैल जाएंगे। को अभी ढक देते हैं 5 मिनट के लिए। तो आइए चलिए देखते हैं हमारे 5 मिनट हो गए हैं, कैसा हुआ है देखते हैं। ये एक्चुअली हो गया है लगभग। देखिए ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है।
दूसरी साइड से भी ऐसे ही हमें फ्राई करना है। इसे भी ऐसे ढक के रख देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारे अब 5 मिनट हो गए हैं। देखिए कितना सुंदर कलर होके आया है। आई थिंक ये हो गया है लगभग। इसको हम चेक कर लेते हैं। देखिए कितना सुंदर होके आया है। ये हमारा हो गया है वड़ा। इसको हम प्लेट में डाल लेते हैं। ऐसे ही हम सारे निकाल के प्लेट में डाल देंगे। तो गाइस देखिए, हमारा ये साबूदाना के वड़े कितने सुंदर फ्राई होके आए हैं। हमने डीप फ्राई भी नहीं किया। और देखिए हमारे कम तेल में कितना टेस्टी बना है। देखिए बाहर से क्रंची है और अंदर से सॉफ्ट है। देखिए अब मैं इसको तोड़ के बताती हूँ कैसा है ये। देखिए कितना सॉफ्ट है ये। सो फ्रेंड्स, आप इसको ग्रीन चटनी या सॉस के साथ सर्व कीजिए। ये दोनों के साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप घर में बनाइए, फैमिली फ्रेंड को खिलाइए और मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइए कि आपको मेरा ये स्नैक्स कैसा लगा। मेरा ये स्नैक्स आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।